ज़बरदस्त जानकारी है। अगर आपको डायबिटीज़ की वजह से बहुत ज़्यादा सर्दी और खांसी होती है तो डेफिनेटली ये करना आप शुरू करें। आपको रोज़ लेना है न्यूट्रिशनल यीस्ट, बेकर्स यीस्ट या ब्रूअर्स यीस्ट। कितना? आधा चम्मच से 1 चम्मच खाने के अंदर, आपकी दाल में, आपकी सब्ज़ी में, आपके सैलड्स के अंदर। उसे उबाले नहीं, उसे बनाए नहीं, केवल जब आपका खाना बन जाए उसके ऊपर डालना शुरू करें। स्पेसिफिकली ब्रूअर्स यीस्ट के अंदर गाइस होता है बीटा ग्लूकान फाइबर, जो स्पेसिफिकली हमारी इम्यूनिटी को बढ़ा देता है, हमारी रोग प्रतिकार शक्ति को अच्छे ढंग से एनहेंस करता है, एंड इट ऑल्सो लीड्स टू आवर इम्यूनिटी गेटिंग बेटर।